हेलो माय व्यूअर्स, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बच्चों के स्कूल हो गए हैं स्टार्ट। तो क्या नाचो मैं? तो कुछ नई नई चीज़ें देख के ना बच्चे बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं स्कूल जाने के लिए। तो इसका अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था, ये कल डिलीवर हुआ था। तो और ये मैंने बैग मंगाया है बच्चों के स्कूल के लिए, और ये रॉन्ग कंपनी का है जो हमारे विराट भाई की कंपनी है। ब्यूटीफुल। तो ये बैग मेरे को 342 में पड़ा था जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था। इसमें ये देखिए चैन है एक, मतलब इसमें 3 चैन है, और आगे आप लोग कंपास बॉक्स वगैरह रख सकते हैं, बीच वाले उसमें टिफ़िन रख सकते हैं, और पीछे वाले में आप लोग बुक्स रख सकते हैं। इसमें लैपटॉप वगैरह रखने के लिए भी जगह है, और ये आप लोग ऑफिस भी ले जा सकते हैं जो लोग ऑफिस ले जा रहे हैं। अगर आपको मेरा ये बैग का अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया हो तो सभी लोग सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ये बैग मुझे तो पसंद आया, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताइए।